Hello everyone, a very warm morning to all of you. How are you all? Hope you all are doing great. So today I welcome you all to your English class. Today we are going to do a letter T. Okay? Letter T. Lower case में हमने क्या किया था T, तो उसका अपर केस में हमने क्या किया था T. अब उसका लोअर केस देखेंगे वो क्या है. Looking like T. You don't know, but T क्या है T. लोअर केस तो T है, बट इसकी साउंड क्या है? Guesses? T होगी साउंड. ट ट ट ट. Repeat. ट ट ट. T says tiger. ट ट tiger. T says time. ट time. T says tea. ट tea. T says और क्या होता है? टॉप. ट टॉप. तो ये क्या हो गए? साउंड और एग्जाम्पल. तो आपको क्या साउंड करनी है? ट, नॉट टी. बिग वाला है तो टी, स्मॉल वाला है तो ट. हाउ वी आर गोइंग टू स्पेल, मतलब एबेकैडो में क्या करेंगे? क्व स ट. ट नॉट टी. आई एम गोइंग मैम रिकॉग्नाइज, बार बार बोल रही हूँ. सो साउंड क्या है? ट. ठीक है, नॉट टी. मेक श्योर. हिंदी में साउंड मैम बता देती है. वो बोले ट टमाटर. टी फॉर टमाटो. ट टमाटो. तो ये क्या हो गया? हिंदी में क्या होता है? ट टमाटर. सो आपको ये ट बोलना है. ओके, सो लेट्स चेक द फॉर्मेशंस नाउ. ओपन योर वर्कबुक टू द पेज नंबर 4444. इट्स सुपर इजी. कोई मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है. लेट्स स्टार्ट. क्योंकि इसमें हमें बिग वाली लाइन मीन्स रेड वाली लाइन से स्टार्ट करना है, ब्लू वाली लाइन तो व्हाट यू नीड इज यू नीड स्टैंडिंग लाइन फर्स्ट. उसको एक छोटे से मतलब थोड़े से गैप पे लीव कर देंगे. उसके बाद से हमें नीचे से टेल बनानी है एंड देन स्लीपिंग लाइन. लेट्स ट्राई वन मोर टाइम. स्टैंडिंग लाइन एंड देन टेल, मतलब कर्व फेसिंग अपवर्ड एंड स्लीपिंग लाइन. Okay, one more time. Standing line, curve facing upwards, sleeping line. Now we are going to make it on the dots. So parents, how you are going to put the dots is 2 dots. Okay, अब make कैसे करेंगे? Standing, standing. यहाँ से थोड़ा सा curve बनाना है upward facing and then sleeping. One more time. On the dots, 2 dots. Standing. आप इसे थोड़ा सा लीव कर दो नीचे अगर आपको कर्व बनाने में प्रॉब्लम है. Then curve facing upwards and then sleeping. Okay. So this is your T. T says tiger. Let's move on to the next page. Page number 45. Open it. What you have to do is you have to trace it like we did earlier, है ना. ट्रेस करने के लिए आपको क्या करना है? डॉट्स पुट करनी है. नहीं, पहले ट्रेसिंग करोगे फिर डॉट्स. मम्मा विल पुट द डॉट्स फॉर यू. स्टैंडिंग, कर्व फेसिंग अपवर्ड, स्लीपिंग. नाउ पेरेंट्स, हाउ यू आर गोइंग टू पुट द डॉट्स? वन मोर टाइम. 2 डॉट्स. ओके, सो ये हो गया आपका फॉर्मेशन ऑफ ट. सो नाउ वी आर कंप्लीटेड विद ट. सो रिदम एक बार चेक कर लें. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द रिदम वन मोर टाइम, क्योंकि रिविजन हो जाएगा. उसके बाद हमारी 2 रोज लेफ्ट है. ठीक है, हाउ मेनी लेटर्स? 6 लेटर्स. सो वी आर कंप्लीटेड विद 20 अल्फाबेट्स नाउ. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. ठीक है, वेव योर हैंड्स अप इन द स्काई. ओके, abacada. Repeat. abacada. Vagah, ija kela, mana opa, quarasata. मीन्स हम 3 लाइन से क्या करेंगे? फर्स्ट लाइन में वेव हैंड, मतलब हैंड्स वेव करना है. सेकेंड में रोल एंड रोल. थर्ड में क्लैपिंग. ओके, सो आपको क्या करना है? रिदम को मीन्स सॉन्ग को रिवाइज करना है ताकि आपको साउंड्स क्लियर हो जाए. क्योंकि वी आर नॉट गोइंग टू से ए, वी आर गोइंग टू से ए. Or you can do like A says,
बी सेज ब, ऐसे भी कर सकते हो ताकि आपके अपर केस लोअर केस दोनों रिवाइज हो जाए, ठीक है। मैम भी कराते कि डोंट वरी। So make sure you are going to complete it and send it to me. Enjoy your day. Have a great day. Bye bye.